हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ काइगर लाइफ 863। आज मैं आ रखा था रेनॉल्ट मायापुरी सर्विस स्टेशन में। पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल सॉरी यार, इतने टाइम से वीडियो नहीं आ पा रही है, थोड़ा सा बिजी था मैं पर्सनल लाइफ में। तो आज का जो इशू है मेरी गाड़ी में आया वो यार, जो उसकी ब्रेक नॉइज थी, एक विस्लिंग साउंड आती है जब आप 15 से नीचे ब्रेक मारते हो, मतलब 15 की स्पीड से नीचे जब आप ब्रेक मारते हो तो चूं की आवाज़ आती है, जैसे कोई सीटी बजा रहा हो। तो पहले तो इसके लिए इन्होंने क्या किया कि मेरे जो फ्रंट ब्रेक सेट पैड सेट थे, इन्होंने दोनों चेंज कर दिए, फ्रंट के दोनों व्हील्स के। अब जो आवाज़ आई दोबारा से वही वाला इशू, तो इन्होंने क्या किया कि ब्रेक शू खोला पीछे वाला, उसमें कार्बन जमा हुआ था। तो फिर मुझे बताया गया कि रेनॉल्ट में ना पीछे से कार्बन निकलने का कोई रास्ता नहीं दे रखा है। रेनॉल्ट के साथ किसी भी गाड़ी में यही दिक्कत है, तभी इसकी ब्रेकिंग की ना काफ़ी ज़्यादा कंप्लेन आती है। कोई भी व्यूअर अगर इस वीडियो को देख रहा है और उसके किसी भी रिलेटिव या आने जानने वाले पे रेनॉल्ट की कोई भी गाड़ी है, तो ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि उनको भी ये नॉलेज मिले कि रेनॉल्ट में जो ये दिक्कत आती है इनकी कोई ऐसे नहीं है कि मतलब आपका कोई पार्ट ख़राब है। वो जो दिक्कत आ रही है वो यार कार्बन जमने की वजह से आ रही है। और हमें क्या लगता है यार, हमने गाड़ी गलत चलाई है या इनके पार्ट में दिक्कत है। ऐसा कुछ भी नहीं होता है, पार्ट में कोई दिक्कत नहीं है यार, पार्ट कोई घिसा भी नहीं है ऐसे। बस वो जो कार्बन निकल नहीं पा रहा है वो आपको प्रॉब्लम दे रहा है, उसकी वजह से ही साउंड क्रिएट हो रही है। जब शू लगता है हमारे ड्रम के साथ तो वो आवाज़ क्रिएट करता है, और हमें लगता है यार गाड़ी भी चली ही नहीं है, 20,000 किलोमीटर तो गाड़ी चली है पूरी, ये इशू आना तो नहीं चाहिए। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में रोड टेस्ट की स्लिप, रेनॉल्ट की जो ब्रेकिंग की दिक्कत है वो सॉल्व नहीं हुई थी मेरी। मुझे लगा था कि ब्रेक पैड जो है वो चेंज करने के बाद मेरी प्रॉब्लम जो है रिजॉल्व हो जाएगी, लेकिन नहीं हुआ ऐसा। तो यार हम आज आ गए इनके साथ टेस्टिंग के लिए। पहले तो इनकी ब्रेक पैड सेट इन्होंने चेंज कर दिया था वारंटी में ही, लेकिन उसके बाद भी ब्रेक का जो इशू था वो रिजॉल्व नहीं हुआ। तो आज जो कार्बन इशू का जो मैंने आपको बताया वीडियो के स्टार्टिंग में, तो इन्होंने क्लीन तो कर दिया है, बाकी मैं आपको एक बारी ओवरव्यू दे दूंगा इसको चलाने के बाद। तो इसमें इशू पता चला आपको क्या है, मतलब प्रॉपर वही कार्बन का ही लग रहा है आपको सिर्फ। तो गाइस, मुझसे 1 रुपये भी नहीं लिए गए हैं और रिपेयर का काम हो चुका है यार। वो कह रहे थे कि रिपेयरिंग का जो है वो कॉस्ट लगेगी मेरे को, लेकिन मैंने उनको फिर समझाया कि यार ये काम जो है वो रिपेयरिंग में नहीं आता है, वारंटी में आता है, क्योंकि मेरी गाड़ी वारंटी में है अभी। और कस्टमर कितनी बार ही पे करेगा यार, अगर उसको ये प्रॉब्लम बार बार आती रही तो फिर जो मेरे एग्जीक्यूटिव थे जिन्होंने मेरी गाड़ी से डील किया, तो उन्होंने फिर यार ये बिल जो है 0 करवाया। यार रेनॉल्ट जिसके पास रेनॉल्ट की कोई भी गाड़ी है, मैं बात करूं डस्टर की, मैं बात करूं क्विड की, मैं बात करूं काइगर की, या कीगर बोल लीजिए, जो भी आपका मन है, तो यार उसमें इशू रहता है यार कि ब्रेकिंग की जो नॉइस प्रॉब्लम है उसमें कस्टमर का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, कंपनी का ही कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि यार उन्होंने जगह ही नहीं दे रखी पीछे से कार्बन निकलने की, तो आवाज़ तो आएगी ना यार। बाकी कंपनी में जगह है तो अपना जो भी डस्ट या कार्बन इकट्ठा होता है वो निकल जाता है, वॉशिंग वगैरह करवाते हो तो। लेकिन अगर आपने वो करवाया तो वो प्रॉब्लम जो है वो और बढ़ जाएगी, और कस्टमर को ये लगेगा कि यार गाड़ी के ना पार्ट में इशू है। पार्ट में कोई इशू नहीं है यार, अगर आपकी गाड़ी वारंटी में है तो आप बेझिझक होके सर्विस स्टेशन आइए, अपनी पूरी गाड़ी चेक करवाइए, आपको क्या दिक्कत लग रही है। और एक और दिक्कत मैं बताना चाहूँगा कि यार मेरे ना सस्पेंशन जो थे वो मुझे ना हार्ड लग रहे थे। पहले मेरे सस्पेंशन जो थे वो सॉफ्ट थे काफ़ी, तो उसका भी क्या इशू निकला कि यार इसको जब ऊपर उठाया गया अपना हाइड्रोलिक रैम्प पे, तो देखा यार इसके ना नट बोल्ट नीचे से ढीले हो रखे थे। जो कैबिन एरिया ना नीचे वाला कवर वाला, उसमें नट बोल्ट ढीले हो रखे थे, तो इन लोगों ने टाइट कर दिए। अब वो यही कह रहे हैं कि यार अगर नट बोल्ट थोड़े से भी ढीले हो जाते हैं तो स्ट्रेस जनरेट हो जाता है नीचे वाले अदर पार्ट्स पे, और जो सस्पेंशन है वो अपना पूरा 100% ठीक से काम नहीं कर पाता, जिस वजह से सस्पेंशन आपको हार्ड लगेंगे। तो ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में यार। तब तक के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले, और कोई भी अपडेट होगा तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा अपने इस चैनल पे। तो प्लीज़ यार इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि जो लोग परेशान हो रखे हैं रेनॉल्ट की ब्रेकिंग प्रॉब्लम से, उन्हें लगता है कि यार रेनॉल्ट का जो है पार्ट्स में कोई इशू है, तो उनके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।